हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड जय स्वामीनारायण टू ऑल ऑफ यू। टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच, हाउ टू चेंज डायरेक्ट इनटू इनडायरेक्ट स्पीच ऑफ कन्वर्सेशन। इन माय प्रीवियस वीडियो आई हैड टॉट यू हाउ टू डू डायरेक्ट इनटू इनडायरेक्ट स्पीच एंड आई हैड एक्सप्लेन यू सेपरेटली वन बाय वन सेंटेंस। So you have to watch my previous video very attentively to clear your concept. Okay, so let me start. Turn the following sentences or conversation into indirect speech. So friends, here paragraph conversation is given between Vatsal and Nirav. So first off, you have to understand separate sentences that I had taught you in my previous video. Vatsal said, where are you going? So it's an interrogative sentence, and interrogative sentence start from WH word. So how to change the interrogative sentence into indirect speech? I had taught you. If the sentence is start from auxiliary verb like do, does, did, was, were, have, has, had, can, could, may, might, shall, should, then the conjunction will become which conjunction? If or whether. But if the sentence start, if the interrogative sentence start from WH word, then there is no requirement of conjunction. You have to write the conjunction as a conjunction WH word. You have to write only the WH word as a conjunction. So here the sentence is given, where are you going? So it's an interrogative sentence and start from WH word. So let me start. First of Vatsal, the speaker is Vatsal and the listener is Nirav. So Vatsal said, where are you going? Nirav said, I am going to play. So here Vatsal asked. As a reporting verb, you have to write asked because it's an interrogative sentence. And in interrogative sentence, you have to write asked. Vatsal asked Nirav, where, then after. Where is as a conjunction. Then after, you have to find a subject because you are going to make an assertive sentence. All the sentences of indirect speech will be assertive sentence. Sabhi assertive sentence hoga. So in assertive sentence you have to remember SVO pattern. Kya yaad rakhna hai? SVO pattern. So first of all, you have to find subject. So here subject is given you. You means listener. So here listener is Nirav. So in place of Nirav, which pronoun we, subjective pronoun we use? We use he. So Vatsal asked Nirav where he was going. Where he was going. Then after Nirav answered, yeah, Nirav said, I am going to play. So Nirav replied, yeah, answered, we likh sakte ho. Nirav replied him that, in assertive sentence, you have to write as a conjunction that, he was going to play. Then after full stop, he was going to play. Nirav replied, yeah, answered, likh sakte ho. Nirav replied him. हम बार बार वत्सल वत्सल नहीं लिखेंगे, इसकी जगह क्या लिखेंगे? हिम। तो नीरव रिप्लाइड हिम दैट ही वॉज गोइंग टू प्ले। देन आफ्टर थर्ड सेंटेंस इज वत्सल सेड लेट्स गो टू द लाइब्रेरी। वत्सल ने बोला चलो हम लाइब्रेरी जाते। तो एक सुझाव दिया, सजेशन किया है। तो ये है इम्पेरेटिव सेंटेंस। क्या है इम्पेरेटिव सेंटेंस? इन इम्पेरेटिव सेंटेंस एंड द सेंटेंस स्टार्ट फ्रॉम लेट्स, देन what will come here? It's a, like a suggestion. So as per let's the rules, you have to write suggested ya or propose. So Vatsal suggested Nirav, Vatsal suggested to Nirav conjunction that let's will be changed into they should. So Vatsal replied, Vatsal suggested Nirav, Vatsal suggested to Nirav that they should go to the library. They should go to the library.
वर्सल सजेस्टेड टू हिम या नीरव दैट कंजक्शन दैट दे शुड, देखो यहाँ पे दे शुड किसका हुआ, लेटस का, लेटस विल बी चेंज इट टू दे शुड गो टू द लाइब्रेरी. लास्ट सेंटेंस नीरव सेड व्हाट अ वंडरफुल आइडिया. सो इट्स द एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस एंड इन एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस यू हैव टू राइट द फीलिंग्स. फर्स्ट ऑफ नीरव एक्सक्लेम टू वत्सल विथ, यहाँ पे व्हाट अ वंडरफुल, कितना अच्छा है, मतलब ये आइडिया अच्छा है, इसलिए खुशी भी है. तो यहाँ पे जॉय विथ जॉय आनंद के साथ बोला नीरव एक्सक्लेम विथ, नीरव एक्सक्लेम टू वत्सल विथ जॉय, नीरव एक्सक्लेम टू वत्सल विथ जॉय डैट कंजक्शन विल बी दैट इट वॉज. देखो यहाँ पे इट किसके लिए लिया, आइडिया इज नॉन लिविंग थिंग दैट्स वाई वी यूज द इट. तो इट वॉज अ वेरी वंडरफुल आइडिया या इट वॉज अ रियली वंडरफुल आइडिया. सो फ्रेंड्स फर्स्ट पैराग्राफ आई हैव कंप्लीटेड फर्स्ट पैराग्राफ. नाउ सेकेंड पैराग्राफ, मदर सेड व्हाट आर यू डूइंग नाउ, मदर ने बोला अभी आप क्या कर रहे हो. केता सेड आई एम वॉचिंग अ सीरियल ऑन टीवी. देखो इट्स अ कन्वर्सेशन बिटवीन मदर एंड केता, मदर एंड डॉटर. सो मदर सेड व्हाट आर यू डूइंग नाउ, मदर पूछ रही है तुम क्या कर रही हो अभी. तो जैसे मैंने आपको बताया इंट्रोगेटिव सेंटेंस, सो मदर आस्क्ड केता, मदर आस्क्ड केता व्हाट, देन आफ्टर सब्जेक्ट यू, यू मीन्स केता मतलब सी. तो मदर आस्क्ड केता व्हाट सी वॉज डूइंग, नाउ विल बी चेंज टू देन, व्हाट सी वॉज डूइंग देन. मदर आस्क्ड केता व्हाट सी वॉज डूइंग देन, मदर आस्क्ड केता व्हाट सी वॉज डूइंग देन. फिर से समझाता हूँ दोस्तों, ध्यान से समझ लो. मदर यहाँ पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस, तो आस्क्ड मदर आस्क्ड, देन आफ्टर सुनने वाला कौन है केता, तो मदर आस्क्ड केता व्हाट से स्टार्ट होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस, तो व्हाट, देन आफ्टर आपको सब्जेक्ट फाइंड करना, यू दिया है तो किसके हिसाब से, लिस्नर, लिस्नर कौन है केता, केता लड़की है तो सी, क्या प्रोनाउन यूज करेंगे सी. तो मदर आस्क्ड केता व्हाट, यू का मतलब सी, व्हाट सी वॉज डूइंग, और नाउ का ध्यान हो जाएगा व्हाट सी वॉज डूइंग देन, और ये असर्टिव सेंटेंस तो फुल स्टॉप आएगा, क्या आएगा फुल स्टॉप. केता रिप्लाइड हर डैड, आई मतलब सी, कौन है सी, खुद बोल रही है तो खुद की बात है तो सी, केता है तो लड़की है तो सी, सी वॉच वॉचिंग अ सीरियल ऑन टीवी. देखो ये पास्ट टेंस हो जाएगा, तो केता रिप्लाइड हर डैड सी वॉच वॉचिंग अ सीरियल ऑन टीवी. मदर सेड डोंट वेस्ट टाइम इन वॉचिंग टीवी सीरियल, यू आर इन एसएससी क्लास. यहाँ पे देखो मदर ने क्या बोला है, उसको सलाह दी है या डांटा है, आपको ये डिसाइड करना है. मदर ने क्या बोला है, डोंट वेस्ट टाइम इन वॉचिंग टीवी सीरियल, टीवी सीरियल देखने में आप टाइम वेस्ट मत करो, यू आर इन एसएससी क्लास, आप एसएससी में हो, आप दसवीं में पढ़ रही हो. तो यहाँ पे उसको सलाह दिया है, एडवाइस किया है. तो मदर एडवाइज हर. देखो दोस्तों यहाँ पे ये कंजक्शन नेगेटिव सेंटेंस तो नॉट टू आएगा, क्या आएगा नॉट टू. तो मदर एडवाइज हर नॉट टू वेस्ट टाइम इन वॉचिंग टीवी सीरियल, नॉट टू वेस्ट टाइम इन वॉचिंग टीवी सीरियल. एंड एडेड डेट, यहाँ पे सेंटेंस पूरा हो जाता है, और अगर दूसरा सेंटेंस बोला है तो हम एडेड डेट क्या लिखेंगे, एंड करके एडेड एड किया है, एंड एडेड डेट. यू मतलब कौन दोस्तों, यहाँ पे यू मतलब कौन है, केता मतलब सी, सी वॉज इन एसएससी क्लास, एंड एडेड डेट सी वॉज इन एसएससी क्लास. केता रिप्लाइड हर डैड, सॉरी
केदार सेड सॉरी मम्मी आई वॉन्ट टू रिलैक्स। तो यहाँ पे सॉरी बोली है, तो उसने सॉरी बोला तो क्या है, रिक्वेस्ट किया। तो केता रिक्वेस्टेड हर मम्मी डैड सी वॉन्टेड टू रिलैक्स। सो फ्रेंड्स हियर वी हैव कंप्लीटेड टू कन्वर्सेशन। दोस्तों आपको बराबर समझ में आया होगा, अगर नहीं आया तो मेरा जो प्रीवियस वीडियो है जो सेपरेटली वन बाय वन सेंटेंस मैंने समझाया, इसमें हाउ टू चेंज एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, हाउ टू चेंज इंट्रोगेटिव सेंटेंस इनटू इनडायरेक्ट स्पीच, असर्टिव सेंटेंस, इंपरेटिव सेंटेंस, द सेंटेंस स्टार्ट्स फ्रॉम लेट। सो यू हैव टू वॉच माई प्रीवियस वीडियो ऑफ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच वेरी केयरफुली, देन यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड डायरेक्ट इनटू इनडायरेक्ट स्पीच। ओके फ्रेंड, तो यहाँ पे देखो मदर ने बोला था, यहाँ पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस डब्ल्यू एच से होता है, वर्ड से। तो कैसे करना है आपको, मदर आस्क्ड केता व्हाट, कंजक्शन क्या रहेगा व्हाट, देन आफ्टर यू हैव टू राइट सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट में कौन है, यू मतलब केता है, तो व्हाट सी वॉच पास्ट टेंस होगा, सी वॉच डूइंग नाउ का देन बाद में फुल स्टॉप। केता रिप्लाइड हर डैड, आई मतलब बोलने वाली केता है तो सी है, लड़की है तो सी, सी वॉच वॉचिंग अ सीरियल ऑन टीवी। यहाँ पे मदर ने उसको सलाह दी है, तो मदर एडवाइज हर। देखो इम्पेरेटिव सेंटेंस में टू या नॉट टू कंजक्शन आता है, टू या नॉट टू, तो यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस है तो नॉट टू, तो मदर एडवाइज हर नॉट टू वेस्ट टाइम इन वॉचिंग टीवी सीरियल। और दूसरा सेंटेंस बोला है तो एडेड डैड सी वॉज इन SSC क्लास, केता रिक्वेस्टेड हर, केता रिक्वेस्टेड हर मदर डैड सी वॉन्टेड टू रिलैक्स। सो फ्रेंड्स हियर वी हैव कंप्लीटेड टू पैराग्राफ। ओके, जय स्वामीनारायण टू ऑल ऑफ यू।